खाना इसमें रख लिया है, सीटी इसकी बज नहीं रही, क्या मसला है? सर्दियाँ ऊपर से है, गैस है नहीं, इसको कैसे हम देखें? इसको फटने का भी डर है, कहीं फट ना जाए। आपने जब भी बाज़ार से लेना है, किसी अच्छी क्वालिटी का कुकर लेना है, प्रेशर कुकर, क्योंकि इसमें फटने का डर बहुत ज़्यादा हो जाता है बाद में। उसकी वजह ये होती है कि जब ये वाल्व बंद हो जाएंगे, ये वाल्व बंद काम नहीं कर रहा होगा, ये भी लॉक हो जाएगा, इसमें कचरा आ जाएगा, तो जिसकी वजह से इसमें प्रेशर ज़्यादा बन जाएगा और इसमें इसकी सीटी नहीं बजेगी, हवा इसमें से रिलीज़ नहीं होगी, तो इसके फटने का डर रह जाता है। जब भी आपने परचेज़ करें, इसको अच्छी क्वालिटी का लें, फाइन क्वालिटी का लें और इसका वेट देखें, इसका वेट आपने चेक करके लेना है। इसकी ये चादर जो है, ये इसकी मोटाई अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, हल्की ना लीजिएगा कभी भी। अपनी ज़िंदगी की परवाह कीजिए, अपने और अपने घर वालों का ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं? मैं सुलेमान टेक आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की मेरी वीडियो प्रेशर कुकर के मुतालिक है। प्रेशर कुकर, सर्दियों का सीज़न शुरू हो चुका हुआ है और प्रेशर कुकर का जो इस्तेमाल है ये ज़रा बढ़ चुका है। इसमें बहुत सारे मसाइल का सामना रह रहा है। एक तो इसके फटने का डर रह रहा है, जिसकी वजह से इसको इस्तेमाल करने में प्रॉब्लम पेश आ रही है, या दूसरी सूरत है कि इसमें प्रेशर नहीं बढ़ रहा होता। आप कोई भी चीज़ पका रहे हैं या इसको गाल रहे हैं या पावे शावे आजकल बन रहे हैं, तो इसमें इसका प्रेशर नहीं बढ़ रहा होता, जिसकी वजह से जो भी चीज़ आप पका रहे हैं वो या तो कच्ची रह जाती है या टेंशन में पड़े रहते हैं, जिसमें से प्रेशर नहीं बाहर आ रहा, इसकी सीटी नहीं बज रही। इसको हम बताता हूँ जो भी है, इसका तरीक़ाकार क्या है, इसको कैसे आपने केयर करनी है, इसकी सफाई आपने कैसे करनी है, इसमें किन किन चीज़ों को आपने मद्देनज़र रखते हुए इसको इस्तेमाल करना है, इसके बारे में मुकम्मल मालूमात मैं देता हूँ आपको। ये प्रेशर कुकर है मेरे पास। ये सीटी होती है जो इसमें चल नहीं रही होती। इसका सुराख के बारे में बताता हूँ। इसका सुराख जो है ना वो बंद हो जाता है। एक तो सूरत हाल, अगर ये बंद हो जाए, सुराख बंद होने की वजह से आपका प्रेशर कुकर फट सकता है। आपने हमेशा इसको ढक्कन जब बंद कर रहे हैं इसका, तो इसको सबसे पहले इनकी ये चीज़ें आपने लाजम देखनी है। ये आपको मैं चीज़ें बताने लगा हूँ। जी दोस्तों, ये प्रेशर कुकर आपको बता रहा था मैं। ये इसकी सीटी होती है, ये वेट इसके ऊपर रखा जाता है। ये इसको जब इसमें कुछ चीज़ हम पका रहे होते हैं, तो इसमें जो प्रेशर बढ़ रहा होता है वो प्रेशर इस सीटी की मदद से बाहर निकल रहा होता है। तो हमने ये चीज़ देखनी है इसके सबसे पहले कि ये सुराख इसका खुला है कि नहीं खुला, इसको भी चेक करेंगे। और दूसरा इसको भी हमने चेक करना है। ये कई समझते हैं कि इसको ये उतर नहीं सकता, ये उतर जाता है। ये इसको भी आपको उतार के दिखाऊंगा। पहले इसको हम चेक करते हैं, इसको सुराख ये खुला है कि नहीं, इसको मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। ये मुझे माचिस चाहिए, माचिस की तीली चाहिए, किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। कोई धागा वगैरह आपको नहीं चाहिए इसमें, कोई सुई वगैरह आपको मिल जाए तो वो ठीक है, वरना ये इससे काम हमारा चल जाएगा। इसको ये देखें, आपको ये माचिस की तीली है, ये देखें, इसको यहाँ पे लगाएं, इसको इस तरह अंदर पुश करना है। अगर इसकी तीली अगर ज़्यादा मोटी हो तो आपने जो है इसको छुरी की मदद से इसकी साइडें थोड़ी साफ़ कर लेनी है। वीडियो का एंड तक लाजम देखिएगा, तभी आपको मालूमात मुकम्मल मिल सकेंगी। और जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं वो नीचे दिए गए बटन पे सब्सक्राइब कर दें और इसके साथ बेल का आइकन है उसे भी दबा दें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो पर वक्त आपके पास पहुंच सके। लाइक और शेयर भी लाजम कीजिएगा। ये देखें, ये आपको बता रहा हूँ मैं, ये आपने माचिस की तीली इधर लगानी है। ये देखें, ये सुराख हम देख रहे हैं खुला है कि नहीं है, इधर से भी डाल के देख लेते हैं। ये देखें, इसको अच्छी तरह आपने अंदर इसको रवा करना है, जो कचरा वगैरह होगा वो निकल जाए इसमें से। ये देखें, ये तीली आप देख रहे हैं ब्लैक हो चुकी है। इधर से भी चेक कर लेते हैं, यहाँ से तो खुली थी। ये देखें, शायद आपको नज़र आ रहा हो, ये तीली यहाँ से नज़र आ रही है। इसका मतलब ये सुराख खुला है हमारे पास।
ये ठीक है, अच्छी तरह मैंने लगाया। ये देखें जी, इसमें कचरा वगैरह जो लगा हुआ था वो स्टिक तीली की, माचिस की तीली के साथ लग चुका है। अब ये वाला मस क्लियर हो चुका है। अब ये वाली है, ये ये वाल होता है हमारा एक प्रेशर कुकर का। ये वाल बेसिकल इसमें प्रेशर क्यों नहीं बढ़ रहा होता, इसमें दो सूरतें आती हैं, दो या तीन सूरतें आती हैं, वो आपको मैं बताता हूँ। प्रेशर क्यों नहीं बढ़ रहा, ये आपने रबड़ इसका चेक करना है। ये इसका बहुत ज़्यादा हार्ड हो चुका हुआ है, ये देखें फुल हार्ड है ये। तो इसका अंदर से भी चेक करें, ये भी हार्ड है। आपने यहाँ पे ना हवा मार के देख लेनी है मुंह की मदद से कि हवा का प्रेशर हमारा इधर जा रहा है। अगर हवा का प्रेशर इधर से निकल रहा है तो इसका मतलब है हमारी जो इसमें भाप बन रही है प्रेशर कुकर में, वो यहाँ से रिलीज़ हो रही है, जिसकी वजह से यहाँ से जो प्रेशर निकल के सीटी बजनी होती है हमारी, वो सीटी बज नहीं रही होती। तो ये मुझे वैसे ही ख़राब लग रहा है। ये देखें, ये इस तरह हिल रहा है, इसको हिलना नहीं चाहिए। उसकी वजह ये रबड़ ये हार्ड हो चुका हुआ है। तो ये वाल चेंज करते हैं। इसके लिए हमें छुरी चाहिए, बहुत एहतियात के साथ करना है, ज़्यादा ज़ोर ना लगाना, कहीं हाथ को ना छुरी लगी आपके। ज़रा जल्दी से करते हैं इसको। वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो चुका है, इसलिए ज़रा थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसमें। अभी जल्दी से अब आपको करके दिखाता हूँ। ये देखें जी, बाहर आ चुका है। इसको इस तरह आपने काट के इसको बाहर निकाल देना है। ये वेस्ट हो चुका है हमारा, ये फुल हार्ड था। इसकी जगह हम नया वाल लगाएंगे। उसको लगाने से पहले ये हमने इसकी जो साइडें हैं ये अच्छी तरह साफ़ कर लेनी है। कोई कचरा वगैरह है तो इसको अच्छी तरह साफ़ कर लें, ताकि जो है इसमें हवा रिलीज, जो प्रेशर हमारा बनेगा वो रिलीज़ ना हो सके। उसको या तो कोई पेट्रोल वगैरह ले लें या कोई भी ऐसा चीज़ ले लें जिससे ये अच्छी तरह साफ़ हो सके। जी, मैंने पेट्रोल ले लिया थोड़ा सा बोतल में। तो इसको कपड़े की मदद से इसमें लगाते हैं। नहीं जी, माशाल्लाह ये साफ़ हो चुका है। कपड़े की हालत देखें आप, ब्लैक हो गया यहाँ से। मैं तो एहतियातन दो वाल लेके आ चुका हूँ। तो ये वाले नए वाल लगाते हैं। ये देखें, नया वाल इस तरह का है और जो ओल्ड वाला तारा ही वो इस तरह है। ये सॉफ्ट होता है, ये देखें इसको मैं दोबारा हूँ, ये हार्ड हो चुका हुआ है, जबकि ये वाला सॉफ्ट है। ये वाले वर्किंग करते हैं। अभी ये लगाना है हमने। ये लगाने का तरीक़ाकार ये क्या है कि इसको आपने नीचे वाली साइड से पुश करना है ऊपर की तरफ। ये देखें, इसकी ये गुलाई वाला हिस्सा जो है ये ऊपर की तरफ आना चाहिए और ये दूसरी बेस जो सीधी वाली है वो नीचे की तरफ आना चाहिए। तो ये लगाते हैं, ये जल्दी से लगा के आपको बताता हूँ। कोई मुश्किल तरीक़ाकार नहीं है। इन्होंने छोटी सी, ये देखें आप देख रहे होंगे, ये लाइन दी हुई है बीच में। ये वाला हिस्सा ऊपर रह जाएगा और ये वाला हिस्सा नीचे रह जाएगा और जो हमारा प्रेशर का जो कुकर का ढक्कन है वो इसके सेंटर में आ जाएगा। थोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा बस, इसको हराना है हमने, किसी फंसाना है किसी यंत्र यहाँ से। किसी नोकदार चीज़ से आपने जो है इसको पुश नहीं करना। मैं ज़रा पेचकस पकड़ ले लिया, इसकी मदद से मैं इसको ज़रा नीचे पुश करता हूँ। नोकदार चीज़ नहीं लेनी, अगर नोकदार चीज़ लेंगे तो उसमें उसकी वजह से ना इसमें सुराख हो जाएगा वाल में,
फिर ये फिर किसी काम का नहीं रहेगा। बहुत एहतियात के साथ आपने लगाना है इसको, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती वाला काम नहीं करना इसके साथ। ये देखें, ये माशाल्लाह से लग चुका है। ये देखिए ये रबड़ वाल हमारा लग चुका है और इसकी सफाई भी करनी है। ये उतर जाता है, ये कोई ज़्यादातर लोग समझते हैं ये उतरता नहीं है, ये उतर जाता है। इसको उतरने का तरीक़ाकार, उतारने का तरीक़ाकार ये है कि आपने इसको ऊपर की तरफ पुश करना है और दाएं साइड पे इसको घुमाना है। ये देखिए ऊपर की तरफ पुश करके दाएं साइड पे आप घुमाएंगे और ये खुल जाएगा। ये देखिए, और इसमें भी सुराख होता है, इसको भी आप चेक कर लेना है। इसका सुराख क्लियर है, इसको भी माचिस की तीली की मदद से चेक कर लेते हैं। ये देखें, ये अच्छी तरह आपने इसको लगा लेना, बीच में आगे पीछे कर लीजिएगा ताकि इसमें कोई कचरा वगैरह हो तो वह ज़रा बाहर निकल जाए। देखिए ये माचिस की तीली किस तरह गंदी हो चुकी है। इसको साफ़ करते हैं। इसमें भी कचरा वगैरह आ जाता है जिसकी वजह से ये भी वर्किंग में नहीं आ रहा था। इसको भी साफ़ करते हैं एक और माचिस की तीली से। इसके भी साइड पे सुराख होते हैं, ये देख रहे हैं आप। इसको भी चेक करना है, ये अच्छी तरह साफ़ हो जाए। ये भी साफ़ हो चुका है हमारा। इसको दोबारा लगा देते हैं। लगाने का तरीकाकार वही है, इसके ऊपर रखें और इसको बाईं तरफ आपने घुमाना है। ये देखें, ये सिंपल सा तरीकाकार है। अब लास्ट चीज़ हमारी रह गई है, इसका ये भी क्लियर हो गया हमारा, हवा रिलीज़ होने वाला भी, जहाँ से हवा रिलीज़ हो रही थी। और ये वाल जो प्रेशर फटने की वजह से इसको बंद हो जाता है, इसको भी हमने क्लियर कर दी है। इसको भी हमने क्लियर कर दिया है। अब एक मेन चीज़ रह जाती है, हवा रिलीज़ और कहाँ से हो रही है। इसको मैं बंद करता हूँ, आपको बंद करके बताता हूँ। ये देखें, ये रबड़ आपको नीचे से नज़र आ रहा है। ये जो रबड़ बेल्ट है इसकी बेल्ट भी आपने अच्छी तरह चेक कर लेनी है। अब मैं खोलता हूँ, ये देखें, ये बेल्ट, इसको निकालना है। निकाल के इसको आपने अच्छी तरह वॉश करना है। इसको गर्म पानी में कभी वॉश ना कीजिएगा, और जब भी आपने करना है तो ज़्यादा गर्म पानी इस्तेमाल ना हो, ताकि ये वाला हमारा वाल रबड़ वाला ये ख़राब ना हो जाए। और इसको आपने उतार लेना है, क्योंकि ये ख़राब हो जाता है। ये जब भी आपने लेना है सिलिकॉन का लेना है और अच्छी क्वालिटी का आपने कह के लेना है। ये देखें, ये सिलिकॉन का होता है और बहुत अच्छी क्वालिटी है। ये अभी इसकी हालत बहुत ज़बरदस्त है। तो इसको आपने अच्छी तरह वॉश कर लेना साइड से, और इसमें कोई कचरा वगैरह हो तो वो भी निकाल देना। अगर कोई चीज़ इसमें आ जाती है, कोई कचरा वगैरह अड़ जाता है, ये इसकी वजह से ये रबड़ इसकी जगह बैठता नहीं है अपनी जगह पे। तो ये देखें, इसको आपने बिठा के अच्छी तरह इसमें देख लेना कहीं इसमें कोई कट वगैरह तो नहीं है, कहीं से फट तो नहीं गया, रबड़ हार्ड तो नहीं हो गया। अगर ये हो गया तो आपने सिंपल ये उसको उतारना है और मार्केट ले जाना है, और इसकी तरह का आपने नया उसके ले आना है रबड़। उन्हें कहना इस तरह के हमें रबड़ दे रहे हैं, एक सेम साइज़ इसमें आती है, तो आपने सेम साइज़ का लेके आना है। तो ये ला के आपने इसको लगा देना है। इसकी वजह से भी हवा जो है रिलीज़ हो रही होती है। इसमें से प्रेशर जितना हमारा कुकर का बन रहा होता है वो इसमें से भी रिलीज़ हो रहा होता है, जिसकी वजह से प्रेशर अंदर नहीं बना होता। प्रेशर इसमें अंदर बनेगा तो हमारा खाना भी तैयार हो सकेगा और इसमें सीटी भी बजेगी।
ये वेट है हमारा, ये वेट इसके ऊपर रख दें। आपने कमेंट्स में मुझे बताना है मेरी वीडियो आपको कैसी लगी है। मैंने मुकम्मल इन्फॉर्मेशन इसके बारे में आपको बता दी है। इसका सीटी का ना बजना भी बता दिया आपको मैंने। इसमें से प्रेशर क्यों रिलीज़ हो रहा है वो भी बता दी है। इसकी केयर कैसे की जाएगी वो भी मैंने आपको बताया। बेल्ट का क्या तरीक़ेकार है वो भी मैंने आपको बताया। आपने कमेंट्स में लाजम बताना है कि आपको मेरी मालूमात कैसी लगी हैं। वीडियो को लाइक और शेयर लाजम कीजिएगा और सब्सक्राइब लाजम कीजिएगा। इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।